ये नौकर गाड़ी में पेट्रोल डालता है और इस आदमी से कहता है आपके 5,000 हुए। तभी ये बच्चा इस नौकर से हाथ जोड़कर मदद मांगता है। नौकर समझ जाता है कि कुछ तो गड़बड़ है। ये आदमी पैसे देता है। तभी नौकर कहता है हम कार्ड से पेमेंट लेते हैं, हम कैश नहीं लेते। ये आदमी नौकर को कार्ड देकर कहता है टायर में हवा चेक कर लेना। तभी ये चालाक नौकर टायर की हवा निकाल देता है। ये बच्चा फिर से उससे मदद मांगता है। फिर नौकर दिमाग चलाकर तेल लेता है और आगे जाकर तेल टायर के पास डालता है और इस आदमी से कहता है आपकी गाड़ी के इंजन का तेल गिर रहा है। वो आदमी गाड़ी का बोनट खोलता है। फिर नौकर और तेल इंजन पर डाल देता है। इस आदमी को नौकर पर शक होता है तो वो गाड़ी से उतर कर देखता है और नौकर को कहता है गाड़ी जल्दी ठीक करो। फिर नौकर उसे बातों में उलझा कर रखता है और तभी ये बच्चा गाड़ी से निकलकर भाग जाता है। फिर नौकर उसे लेकर पंप के पीछे आता है। ये आदमी गाड़ी ठीक करके गाड़ी में बैठता है तो उसे पता चलता है कि बच्चा भाग गया है। फिर वो बच्चा नौकर को जान बचाने के लिए शुक्रिया कहता है। नौकर बच्चे से पूछता है वो आदमी तुम्हारे साथ क्या गलत कर रहा था। तभी बच्चे ने जो जवाब दिया उसे देखकर आप चौंक जाओगे। उससे पहले वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बच्चा कहता है वो मेरा भाई है और मुझे इतनी गर्मी में स्कूल भेज रहा था।